लाओ भाई चाबी दो फटाफट, सब्जी लेके आनी है। अरे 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 भाई, अरे सुन तो लो, समझ तो लो भाई पहले। अरे अरे भाई भाई, अरे भाई, अरे भाई रुक जाओ। अरे एक मिनट भाई, सुन तो लो। इसका बटन कहाँ है ऑन करने का गाड़ी का? अरे रुक जाओ भाई, ये ऐसे नहीं चाबी चलेगी। कहाँ घुसेड़ूं? थार नहीं है ये, रुक जाओ, मेरी बात तो सुन लो। नई गाड़ी है ये, ऐसे नहीं चलेगी। तो बटन ही नहीं है स्टार्ट इसमें करने का। नहीं है बटन। कैसे स्टार्ट होगी? बताता हूँ। बताओ। देखो भाई, इस गाड़ी में ना चाबी का कोई रोल नहीं है। आपने लाना है, यहाँ रख देना है इसको, और आपने दबाना है ब्रेक पैडल और ये डी का बटन। कोई भी यहाँ पुश स्टार्ट बटन नहीं है। बट Directly बिना चल स्टार्ट पड़ेगी। करे बटन को, गाड़ी को कैसे डी का बटन दबा दूं भाई? दबा दो आप, वो समझदार है गाड़ी, खुद समझ जाएगी कि आप चलाना चाहते हो। देखो चला के, और चलेगा? है ना कमाल? ये तो भाई लाइफ में पहली बार ऐसी गाड़ी तो देख ये रहा है हूँ। भाई अपनी नई विनफास्ट की VF7। चलो मैं जा रहा हूँ सब्जी चलो लेने। भाई, चलो।